हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर सकते हो अपने आईफोन के अंदर विदाउट बटन्स। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है अपने आईफोन की कंट्रोल सेंटर के अंदर। कंट्रोल सेंटर के अंदर आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे आपको वॉल्यूम का ऑप्शन शो हो रहा है। सिंपल आप लोग यहाँ पे आके इसको चेंज कर सकते हो। एंड देन आप लोगों को सिंपल यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिला होगा आईफोन की सेटिंग्स का। तो सिंपल आपको आईफोन की सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। एंड देन आप लोगों को यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके एक ऑप्शन मिल रहा है साउंड एंड हैप्टिक्स का। सिंपल आपको इसके ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद रिंगर एंड अलर्ट्स का आपके सामने ऑप्शन है। सिंपल आप इसको यहाँ पर आके इंक्रीज़ कर सकते हो। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल for more videos. Thank you.